वेलकम फ्रेंड टू आवर यूट्यूब चैनल इंजीनियर चॉइस ट्यूटर। तो आईसीए के लेक्चर में हम आगे बढ़ते हैं और एक फ्रेश टॉपिक उठाते हैं जो कि है डिफरेंशियल एम्पलीफायर। इसके नाम से पता चल रहा है कि ये कुछ सिग्नल जो हम देंगे इनपुट में उसे ये एम्पलीफाई करके देगा। ओके, तो आइए देखते हैं डिफरेंशियल एम्पलीफायर होता क्या है। इट इज़ अ टाइप ऑफ एम्पलीफायर विच एम्पलीफाई द डिफरेंस बिटवीन द टू इनपुट वोल्टेज सिग्नल। मीन्स जो भी हम एम्पलीफायर को, मान लीजिए एक एम्पलीफायर है, ओके, तो इसको हम जो भी सिग्नल देंगे वो दो इनपुट सिग्नल देंगे और ये इसको एम्पलीफाई करके एक आउटपुट सिग्नल हमें प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, और ये जो इनपुट सिग्नल होगी उस कैसे लेगा, ये दोनों का ये डिफरेंस लेगा दोनों का। ठीक है, ये जो एम्पलीफायर है ये मान लीजिए इसको V1 बोलते हैं और इसको V2 बोलते हैं। ठीक है, तो क्या एम्पलीफाई करेगा, दोनों का डिफरेंस करेगा एम्पलीफाई। ओके, मीन्स V1 माइनस V2 को एम्पलीफाई करेगा ये। ठीक है, और ये हमें आउटपुट पे देगा। तो देखिए हम कंसिडर करते हैं कि V1 और V2, जैसे मैं बताया आपको, V1 V2 आर टू इनपुट सिग्नल वाइल V आउट इज द सिंगल एंडेड आउटपुट सिग्नल। ये सिंगल एंडेड आउटपुट सिग्नल है। ठीक है, तो आइडियल केस में क्या होता है कि डिफरेंशियल एम्पलीफायर जो होता है, आउटपुट वोल्टेज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, उसका क्या होता है, आउटपुट वोल्टेज जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द डिफरेंस ऑफ इनपुट वोल्टेज। जो आउटपुट वोल्टेज हमारा निकलेगा ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होंगे, ये इनपुट वोल्टेज मीन्स V1 और V2 के। तो देखिए हमने यहाँ फॉर्मूला लिखा है, V आउट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू V1 माइनस V2। ओके, ये लिखा है हमने। ठीक है, ये प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को अगर हम हटाते हैं, ठीक है, तो उसको AD से हम इसको रिप्लेस करते हैं। ठीक है, तो V आउट की क्या हो जाएगी फॉर्मूला, V आउट इक्वल टू AD इंटू V1 माइनस V2। ठीक है, अब ये AD को क्या बोलते हैं हम लोग, डिफरेंशियल गेन कहते हैं। ठीक है, AD को क्या बोलते हैं, डिफरेंशियल गेन, वेर AD इज द गेन ऑफ द सर्किट विद डिफरेंस बिटवीन द टू सिग्नल। ठीक है, जो AD गेन एक गेन है जो कि डिफरेंस बिटवीन टू सिग्नल का है होगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि इसकी फॉर्मूला क्या, AD की क्या वैल्यू आएगी। हमें मालूम है कि V आउट क्या होता है, AD V1 माइनस V2, हमने ऊपर में देखा था। V आउट क्या होता है, AD इंटू V1 माइनस V2। तो यहाँ से AD अपनी क्या निकल के आ जाएगी, V1 माइनस V2, और ये V आउट इधर आ जाएगी। ठीक है, तो ये अपनी डिफरेंशियल गेन की ये फॉर्मूला हुई। ठीक है, अब देखते हैं दूसरा फ्रेंड, हमने डिफरेंशियल गेन देखा, अब देखते हैं कि कॉमन मोड गेन क्या होता है। ठीक है, कॉमन मोड गेन को क्या से डिनोट करते हैं, AC से। जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि कॉमन मोड गेन में क्या होगा कि जो अपनी इनपुट वोल्टेज होगी V1 और V2 उसकी वैल्यू सेम होगी। ठीक है, ठीक है, V1 और V2 क्या होंगे, दोनों इक्वल होंगे। ठीक है, तो अगर V1 और V2 अगर इक्वल होंगे तो V आउट के यहाँ पे अगर रखते हैं, ठीक है, V आउट की जगह यहाँ पे रखते हैं, V आउट क्या होता है अपना, V1 माइनस V2 होता है, V1 माइनस V2। ठीक है, और मैं बताया आपको कि V1 और V2 के अगर वैल्यू इक्वल हो जाए तो ये V1 हो जाएगी यहाँ पे, तो V1 माइनस V1 क्या हो जाएगी, आउटपुट 0 हो जाएगी। ठीक है, बट क्या होता है कि फ्रेंड जो एम्पलीफायर की जो वैल्यू होती है वो सिर्फ अपने इनपुट वोल्टेज पे डिपेंड नहीं करती है। ठीक ना, जो आउटपुट वोल्टेज होती है वो सिर्फ इनपुट वोल्टेज पे डिपेंड नहीं होती है, मीन्स V1 V2 पे सिर्फ डिपेंड नहीं होती है, बट ऑल्सो डिपेंड ऑन द एवरेज कॉमन लेवल ऑफ टू इनपुट, एंड दिस एवरेज कॉमन लेवल ऑफ टू इनपुट सिग्नल कॉल्ड कॉमन मोड सिग्नल। ठीक है, वो उसकी दोनों की एवरेज वैल्यू पे भी होती है डिपेंड। ठीक ना, दोनों जो इनपुट हम दे रहे हैं उसकी एवरेज वैल्यू पे भी होती है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, कॉमन मोड सिग्नल कहते हैं, VC। तो VC की क्या होगी, एवरेज मैंने बताया V1 प्लस V2/2, ये हो गई VC की फॉर्मूला। ठीक है, सिंपल सी है। और V आउट की क्या होती है फॉर्मूला, गेन इनटू वोल्टेज होती है, डिफरेंस वोल्टेज या कॉमन वोल्टेज। ठीक है, तो V आउट की यहाँ क्या निकल के आ जाएगी, यहाँ से AC इंटू VC। कॉमन मोड के लिए AC का क्या था, मीन्स कॉमन मोड गेन, और VC अपना क्या हुआ, कॉमन मोड सिग्नल। ठीक है, और VC की तो वैल्यू हम जानते हैं V1 प्लस V2/2। ठीक है, ये जो AC और VC की जो प्रोडक्ट आती है वो बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी होती है। ठीक है, जो इनकी वैल्यू होती है वेरी स्मॉल होती है। ठीक है, अब हमारे तीसरा पैरामीटर देखते हैं जो कि है CMRR, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉमन मोड रिजेक्शन रेशियो। आखिर ये होता क्या है, ये एबिलिटी होता है डिफरेंशियल एम्पलीफायर का जो रिजेक्ट करे कॉमन मोड सिग्नल। कॉमन मोड सिग्नल मीन्स क्या होता है, नॉइज, जो भी चैनल में नॉइज होंगे मतलब जो भी एम्पलीफायर में नॉइज होंगे उसको रिजेक्ट करेगा। ठीक है, प्रेजेंट बिटवीन द इन्वर्टिंग एंड नॉन इन्वर्टिंग इनपुट, जो भी हम इनपुट दे रहे हैं ये अपनी इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग होती है। ठीक है, मीन्स प्लस और माइनस होती है। ठीक है, तो जो भी अपनी इनपुट जो जा रही है उसमें जो भी नॉइज है उसको रिजेक्ट करने का एबिलिटी होता है, और
रिजेक्शन एबिलिटी को हम लोग क्या बोलते हैं, CMRR बोलते हैं। ठीक है, इसको टेक्निकली कैसे डिफाइन करेंगे, इट इज द रेशियो ऑफ डिफरेंशियल वोल्टेज गेन। ठीक है, डिफरेंशियल वोल्टेज गेन मीन्स AD टू द कॉमन मोड वोल्टेज गेन मीन्स AC। तो CMR की क्या आ जाएगी वैल्यू, AD अपॉन AC। ठीक है, AD अपॉन AC। आइडियल केस में क्या देखा जाता है फ्रेंड, कि आइडियल केस में क्या होता है कि AC जो होती है, AC की वैल्यू क्या होती है, बहुत स्मॉल होती है। ठीक है, और CMRR क्या है, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू AC है। ठीक है, तो अगर AC की वैल्यू बहुत स्मॉल होगी तो CMRR बहुत हाई होगी, जो कि एक एम्पलीफायर के लिए ये बेनिफिशियल पॉइंट है। ठीक है, और क्या होती है, अगर ये बहुत ज़्यादा छोटी हो जाए, तो अगर इसकी वैल्यू अगर मान लेते हम इक्वल टू 0 हो जाइए, तो क्या हो जाएगी, CMRR की वैल्यू क्या हो जाएगी अपनी, CMRR की वैल्यू इन्फिनाइट पहुंच जाएगी। ठीक है, ये मैं आपको बताया। अब देखते हैं फ्रेंड कि जो अपनी डिफरेंशियल एम्पलीफायर होती है वो एमीटर कपल ट्रांजिस्टराइज होती है, चाहे वो ओपेम के थ्रू हम लोग उसको समझ सकते हैं। ठीक है, ओपेम के थ्रू भी समझ सकते हैं। तो ये आज की वीडियो में हम देखेंगे ओनली एमीटर कपल ट्रांजिस्टर से कैसे ये बनाया जाता है, इसकी सर्किट डायग्राम है और कैसे ये वर्क करता है। ठीक है, तो एमीटर कपल ट्रांजिस्टर में क्या होता है कि अपने पास दो ट्रांजिस्टर होते हैं, जैसे नाम बताया मैंने, एमीटर कपल ट्रांजिस्टर। कपल ट्रांजिस्टर मीन्स दो ट्रांजिस्टर होंगे, Q1 देखिए फ्रेंड, ये Q1 और Q2 में, जिसकी कैरेक्टरिस्टिक मैच कैरेक्टरिस्टिक होगी। ठीक है, दोनों की कैरेक्टरिस्टिक मिलती जुलती होगी एक दूसरे से। ठीक है, यहाँ पे हम देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ से एक इनपुट ले रहे हैं I1 और एक I2 इनपुट ले रहे हैं। ठीक है, और V1 V2 ले रहे हैं इनपुट, V1 और V2 ले रहे हैं इनपुट। ठीक है, तो क्या है कि कलेक्टर रेजिस्टेंस RC1, जो कलेक्टर रेजिस्टेंस है यहाँ पे देखिए, ये हमने जो लगाया है ट्रांजिस्टर, इसकी कलेक्टर जो है, इसकी रेजिस्टर जो है RC1। ठीक है, ओके, ये RC1 और RC2 ये भी दोनों इक्वल होंगे, और एमिटर रेजिस्टेंस जो होंगे इस सर्किट के, RE1 और RE2 ये दोनों भी इक्वल होंगे। ठीक है, द डिफरेंशियल एम्पलीफायर कैन बी ऑब्टेन्ड बाय यूजिंग 2 एमीटर बाइट सर्किट। ठीक है, क्या बोल रहा है, द डिफरेंशियल एम्पलीफायर कैन बी ऑब्टेन्ड बाय यूजिंग 2 एमीटर बाइट सर्किट। ठीक है, दो एमीटर के, जैसे मैं बताया, ये जो इसके दो एमीटर होंगे उससे निकलेगी अपनी क्या, डिफरेंशियल एम्पलीफायर निकलेगा। ठीक है, और जो पैरेलल कॉम्बिनेशन में है RE1 और RE2 में, आप देखा हूँ फ्रेंड, इस सर्किट में क्या है, RE1 और RE2 क्या है, दोनों पैरेलल कॉम्बिनेशन है, दोनों की सेट। ठीक है, इसको क्या कर सकते हैं हम लोग, एक कॉमन रेजिस्टर से भी रिप्लेस किया जा सकता है। मान लीजिए ट्रांजिस्टर है दोनों, ठीक है, तो इसको हम लोग एक पैरेलल ना देके एक कॉमन रजिस्टर से इसको रिप्लेस कर देते हैं। ठीक है, ये कॉमन रजिस्टर से रिप्लेस कर देंगे, उसका नाम क्या होगा, RE होगा। ठीक है, RE1 और RE2 की जगह हम लोग क्या रिप्लेस कर दिए, RE से इसको रिप्लेस कर दिए। ठीक है, ठीक है, आउटपुट हम कहाँ पे मिलेगा, आउटपुट हमें मिलेगा C1 मीन्स कलेक्टर 1 ऑफ ट्रांजिस्टर Q1 से, और C2 ऑफ ट्रांजिस्टर Q2 से, मीन्स अपना को आउटपुट यहाँ से मिलेगा। ठीक है, ये अपनी V आउट होगा यहाँ पे। ठीक है, यहाँ से हम लोग आउटपुट गेन करेंगे। ये इसके सर्किट की डायग्राम हुई और इसकी एक्सप्लेनेशन फ्रेंड्स। अब मैं इसका आपको फीचर्स बताता हूँ और यूजेस बताता हूँ कि कहाँ कहाँ इसकी फीचर्स क्यों इतनी डिमांडेबल है ये डिफरेंशियल एम्पलीफायर अपनी। ये इसलिए है क्योंकि ये इसकी हाई गेन होती है। ठीक है, हाई गेन का मतलब ये है कि जो भी अपनी आउटपुट आएगी वो अपनी बहुत ही एफिशिएंट होगी। ठीक है, एफिशिएंट होगी, तो कोई भी हमारी जो सर्किट होती है वो हम चाहते हैं उसकी एटमोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा हाई गेन हो। ठीक है, इसलिए डिफरेंशियल एम्पलीफायर भी इसलिए यूज होता है क्योंकि इसकी हाई गेन होती है। हाई CMRR होता है, मैंने अभी CMRR बताया आपको कि CMRR हाई होता है। ठीक है, हाई इनपुट इम्पीडेंस, जो जेड इनपुट इम्पीडेंस होती है वो भी हाई होती है। लार्ज बैंडविड्थ होती है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट बैंडविड्थ पे ये काम कर सकती है। ठीक है, लो CMRR बताया, गेन जो होता है, CMRR गेन जो होता है वो क्या होता है, लो होता है। ये क्या होता है, लो होता है अपनी। ठीक है, तो ये हो गई इसकी फीचर्स। अब आते हैं इसके यूजेस पे कि डिफरेंशियल एम्पलीफायर कहाँ कहाँ यूज किए जाते हैं। इट एक्ट एज ए वॉल्यूम कंट्रोल सर्किट। हमने देखा है वॉल्यूम कंट्रोल सर्किट मीन्स रेडियो ले लीजिए आप या कोई DJ ले लीजिए, उस तरह से इसका यूज होता है। एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में भी यूज होता है ये। ठीक है, जैसे एम्पलीट्यूड को मॉड्यूलेट करना हो तो हमें वहाँ पे यूज कर सकते हैं। और AGS सर्किट में मीन्स ऑटोमेटिक गेन कंट्रोल सर्किट में भी यूज होता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल।